हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैंने बनाई है सर्दी खांसी से बचने की एक बहुत ही अचूक दवा, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव, जो बच्चे बड़े बुज़ुर्ग सभी ले सकते हैं। तो अगर आपको इस दवा की पूरी रेसिपी जाननी है तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा मेरे चैनल पर, जिसका लिंक मैं यहाँ नीचे दे रही हूँ। तो आप मेरे चैनल पर जाइए, इस पूरी दवा को अच्छे से देखिए और आप इसे यकीन मानिए कि आप इसे जब बच्चे या बड़े किसी को भी देंगे तो वायरल हो, सर्दी खांसी जो भी हो, सब में ये बहुत अच्छा असर दिखाएगी। लेकिन वीडियो देखने के बाद उसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।